बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ बुशरा और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल बुशरा फूड रेसिपी। आज हम कफ कावे की रेसिपी लेके आए हैं। नज़ला ज़ुकाम का कावा बनाएंगे। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, इसमें हम ये वाले 2 कप पानी के ऐड करेंगे क्योंकि हमने 1 कप कावे का बनाना है और हम इसमें 2 कप पानी ऐड करेंगे। अब हम इसमें 2 टुकड़े दारचीनी के ऐड करेंगे। ये एंटी बैक्टीरियल होती हैं, ये गले में जुकाम में आराम देती हैं। 3 टुकड़े हम इसमें अदरक के ऐड करेंगे, ये भी एंटी बैक्टीरियल होते हैं और गले नज़ला जुकाम को फौरी ठीक कर देते हैं। अब हम इसमें ग्रीन टी का 1 पैक ऐड करेंगे, ये भी नज़ला ज़ुकाम को ठीक करता है, गले में जो भी मसला होता है उसको ठीक कर देता है। अब इसमें बॉयल आने लगे हैं, उस वक्त तक हमने इसको बॉयल देने हैं जब तक ये कप 1 कप ना रह जाए। हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे बॉयल देते रहेंगे और ये 1 कप बच जाएगा, तब हमारा कावा बनकर तैयार हो जाएगा। गले में जो भी मसला हो, गला फूल चुका हो, गले में दर्द हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, खांसी हो, में ये फ़ौरन आराम देता है। इस कावे को रात को पी के सो जाना चाहिए और ये सुबह तक गला बिल्कुल ठीक हो जाता है। ये कावा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे एक प्यारे से कप में। ये कावा हमने छान लिया है, कावा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें खालिस देसी शहद ऐड करेंगे। ये बिल्कुल भी बाज़ार से नहीं ख़रीदा हुआ, ये गांव में जो होता है शहद, वहाँ से हमने लिया है। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये कावा बनकर तैयार हो चुका है, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, किसी भी उम्र का फ़र्द इसे पी सकता है।